दुनिया के 5 आइडियाज। पहला, मर्फीज लॉ। जितना अधिक आप किसी चीज से डरेंगे उतना अधिक ही वह होगा। दूसरा, किडलिन्स लॉ। यदि आप समस्या को स्पष्ट रूप से लिखते हैं तो वह समस्या आधा हल हो गया है। नंबर 3, गिलबर्ट्स लॉ। कार्यस्थल पर सबसे बड़ी समस्या यह है कि कोई आपको नहीं बताएगा कि क्या करना है। नंबर 4, वॉल्सन्स लॉ। यदि आप हर समय सूचना और बुद्धिमत्ता को पहले स्थान पर रखते हैं तो पैसा आता रहेगा। पांचवा, फॉल्कलैंड्स लॉ। जब आपको कोई डिसीजन नहीं लेना है तो डिसीजन न लें। यदि आप यूनिक माइंडसेट को फॉलो नहीं कर रहे हैं तो आप हमें दोबारा नहीं देख पाएंगे।